दीपिका। दीपिका जी प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। दीपिका, कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। दीपिका प्लीज़ पिक अप द फ़ोन, समवन इज़ कॉलिंग यू। दीपिका जी, कोई आपको दिल से याद कर रहा है, कृपया अपना फ़ोन उठाएं। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है अदील और मैं लेकर आऊँ दीपिका नाम की रिंगटोन। दीपिका, आपको रिंगटोन कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप भी दीपिका नाम की रिंगटोन की तरह अपने नाम का कोई भी रिंगटोन बनवाना चाहते हैं तो मेरे चैनल F9 रिंगटोन को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग इन माय चैनल दीपिका।